So, welcome to part 2 of summer vacation weekly. Oh, so देखो मेरा ही गेटअप है तो इस बैग में है मेरी सारी चीज़ें जो मुझे थी एंड ये मेरी हैट है एंड मेरा स्टैंड है और आप चलो अब चलते हैं। देखो समर वेकेशन वीडियो में कुछ ज़्यादा तो करूँगी तो पर कर लेंगे तो ज़्यादा नहीं। ये क्या बोल दिया भाई, ज़्यादा तो भाई छोड़ो, धमाल धमाल सिर्फ धमाल होने वाला है अब। सो भाई ओए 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 सो आज की वीडियो में क्या करें? तो आज की वीडियो में खोज करते हैं इधर। What? एक और दो दफा इस तरह के रैपर, ये कैसी बात है? सो अभी चलते हैं सीधा इधर, नहीं इधर, क्योंकि मुझे भूख लगी है तो मुझे भी भाई खानी है अगर होगी तो। कुछ ही नहीं यार, चेक करता तो भाई थोड़ा सा रेस्ट लेके फिर से स्टार्ट होने वाला हूँ। और हाँ मैं आपको नहीं ले, चलो भाई ऐसे चलते हैं। सो टॉपिक मैंने सोच लिया तो मैं तुमको आज दिखाऊंगा मैं एक डे में क्या करता हूँ। तो मैं सही सुबह उठता हूँ, जो मैंने नहीं दिखाया तुमको वो दिखाऊंगी। तो मैं सुबह उठा था, उसके बाद मैं स्कूल गया था, फिर आया खाना खाया, उसके बाद थोड़ा सा रेस्ट किया, फिर ऊपर आया, फिर वीडियो करी, उसके बाद फिर एडिटिंग करी, उसके बाद शॉर्ट्स देखे, फिर आइडियाज़ लिए, उसके बाद फिर अपनी वीडियोस देखी, उसके बाद अभी वीडियो बना। ये बात का करूँगा चाहता था तो सबसे हम फंस गए हैं। कहाँ पे? सीक्रेट एजेंसी भी चलते हैं, सीक्रेट एजेंसी हम चलेंगे बाहर, चलते बालकनी। ओ भाई अच्छा हो रहा है मौसम, थंबनेल लगा लो एक, निकाल दिया भाई। हम तो अच्छा हो रहे। टाइम लैप्स चाहिए क्या तुम्हें? टाइम लैप्स चलो अगले पार्ट में बना दूंगी, मैं अलग से एक वीडियो डाल दूंगा, ठीक है ना? सो उसका टाइम लैप्स आ जाएगा, बहुत मस्त लगेगा भाई वो, सुबह से रात तक। सो तो अभी तो मैं यहाँ पे आ चुका हूँ और मैं भाई 1 से 2 घंटे तो मैं यहाँ पर रहूँगा, तो तुमको मिलते सीधा 1 घंटे। Oh yo! Oh yo! ये करो। सो भाई मेरा मूड फिर से चेंज हो चुका है और मैं सोचता हूँ कि इस वीडियो को एंड कर दे। सो मैंने तुमको अगले पार्ट में पार्ट 3 में तो प्लीज़ लाइक कर दो, शेयर कर, सब्सक्राइब करो। तब तक मिले तुमको अगली वीडियो पर।
भाई कर लो यार, भाई पूरे बहुत सारे काम है अभी। बाय बाय बाय।